अरे सरकाइल्यो खटिया जाड़ो लगे और जाड़े में बलमा प्यारो लगे। कह रे सरकाइल्यो खटिया जाड़ो लगे और जाड़े में बलमा प्यारो लगे। अरे गिली कांटी चोरे पीरिया जब भवोना लेके कहाँ जा रहे हो? अरे कहूँ ना जा रहे चटोरा बाबा, कहूँ ना जा रहे। हाँ बेटा स्यापनवारी कहते हैं, चटोरा बाबा नाम हुए। सही सही बता, भंडारो खाए भी जा रहे हो ना तू? ना जा रहे भंडारो खाए वे। तो टुनटुनिया सी चांद की मिसाज के काले भी जा रहे हो जब भवोना में फिरे। ले भी जा रहा हूँ मैं खील और बतासे। तो भैया यार मैं हूँ चल रहा हूँ, खील और बतासे मैं हूँ खाऊंगो। नहीं खाए डोकरा कैसे बालक होगा बिल्कुल। तो मी सास के का करेगो जब भवोना को बतावेगो कछु? जाने हम ऊनी बम फोड़ेंगे। अरे कुकु रे कुकु। ये मेरी सास के गमारो में सोच रहा कहाँ जा रही हो जब भवोना लेके? फोरे तो फोरे, अल्लाह मैं हूँ देखूंगो कैसे फोरेगो। यहाँ ना हम अगारा को फोड़ेंगे। एक बम यूं पे फोड़ के दिखा दे यार हमें हुए। अरे ना अगारा को फोड़ेंगे। ये मेरी सास के ऐसे बम्बन ने तो मैं हाथ में फोड़ दे तो। मैं तुम्हारा थूतराऊ कह रहा हूँ, ऐसे बम्बन ने फोड़ दोगे जी? पहले जैसे बता के बम बनाए तो फोड़ दे आता ना मैं। फिर लाला तू तो ज्यादा ही हल्के में ले रहा है। कोई पता है एक बार जंगली सुअर घुसो खेता में और बहू लाया के खेता में और अकेले ने पकड़ के नहीं उठा के धत्ती मार दो। हाँ काय को बालक ने चूतिया बना रहे हो? हमारे बाबा बताते तुम्हारे बारे में तो एक बार जिस शेर बने रे शेर मैया को जागरण है तो बाम जिस शेर बने तो कुत्ता जिनने मुंह में उठा लेगा और हरी सिंह की टूवले पे जाके छोड़ी बड़ी मुश्किल से छुड़ाए जी गांव बारे ने। ले दल्लो टग्गो पैसा छो बात कर लिया बम हाथन फोड़े वे की एक देरा में हाथ फटाए के हाथ में आ जाएगा पट्टी पट्टी और करवानी पड़ेगी हमें। बेटा अभी तेने मेरे कारनामे नहीं सुने, ऐसे फुला दे तू जैसे पानी में सिंगाड़ो, समझ रहो का ना तुलसी चांद के। अरे चलो यार जिनकी कामूड मारिया चलो। ए तुम हल्के में ले रहो रे, ला चल हाथ में फोड़ के दिखाऊं बम लियो, ला तेरो ही बहम दूर करू ला। ऐसो कर तो फिर जब भवोनिया के नीचे बम्बे रखे तो बाबा बैठ जाऊंगा मैं, चल रखे। वो लग रही है बेटा या गदरिया बाबा की जादी खजली है। देख कर रहे हो मिटा दे उन्हें साथ के फिरे बाबा पहले ते दावत को नो तो दे रहे तो चलो ना फिरे। आ जाओ तैयार है जाओ। लारे ला पी लिया गारा गुले क्या जा भवोना है। हाँ जिन्ने तो मैं ज्यादा हल्के में ले लो मेरी साथ किन्ने। रुक लियो बस 2 मिनट रुक लियो, तुम्हारे पेटों का पानी गर्म ही कर देंगे बिल्कुल। अरे डरा पा रहे हो रे तू, मो डरा पा रहे हो बालों को समझ रहे हो तुम? अरे तू रख तो सही। इरिया जल्दी रखी क्या जल्दी? ठीक कर रहे हो, बैठो ना। ले बैठ गई ले, काय जी द्वारे पावा दमागिन ते मो डरा पा रहे हो, ठस्सा कर जाएंगे जी मेरे सामने। अरे बाकी ऊपर बैठो, बाकी ऊपर। और कहाँ बैठू अब अगर चांद पे जाके बैठ जाऊं? एड़ा 10 सुवर्ण की सी ताकत है जी खिलौनन ते मोह मत डरा पाओ, जिन हाथन ने खिलौना चलावो छोड़े भूले ना है। अरे रुक तो जा वाले तेरो कीला मत तो ने का देरा में। ले देखियो कछु हेरो, देखियो मो कछु हेरो है। बता नागिन डांस करूँ जाके ऊपर नागिन डांस हो। अरे नागिन चौड़ी गडरिया जी भट तो ना रही, मोए ऐसी लग रही है बाबा के दिन अच्छे बेटा। अरे झेरू समय को मेरी नस में नागिन फटे चोना फट रही जे। ले बोल गई तेरी ठस्सा फटी तो ना जे, तू कहे तो जा हाथ निकाल के फेंक दूं। हाँ फेंको जा, हाथ निकाल के फेंको। फट गई रे। अरे कुकु रे कुकु गिली काटी। अरे मरे गोरे आई। पूरा सारे मरे को डोकरा भागो देख कर रहे हो मेरे साथ चुके हो। हेलो बाबा मैं टेस्टिंग 1 2 3 मोए लग रही है साथ के आगे पूरा भागो जाते। भाग्या लग गई। हाँ बेटा जान तो सर्रा का मन चला दो, ऐसा बोलेगा पूरे गांव में अटैक कर देगा। बेटा जहत तो कौन को रोकेटो है, कौआ को कौआ ऐसे बोलता जैसे पूरे गांव में धाए। देखियो रे कौआ जी दूसरे मोहल्ला के बालों काले भी आए हमारे मोहल्ला में। अरे ओ कैसी खजली है क्या तुम्हारे? ए जी छोटे मोटे धमाके ने चला रहा तू? एक सास के हमारे मोहल्ला में हुआ कैसे धमाके चलने भूल जाएगा, चलाए वो ऐसे धमाके चलने।
ओ कौआ जाई बातन में मत आइयो, पहले हम जाए मोहल्ला में धमाके चलावे गए सो मेरी सास किन्ने छुड़ा ले, मेरी सास के चोटा जाए मोहल्ला के। अच्छा तभी कह रहो कि हमारे मोहल्ला में चलावे आजा गरीब, तो हम गरीब लग रहे थे, मोहल्ला तो ज्यादा धमाके हम तो पता क्यों धमाके। उड़ जा गरीबो, मेरी सास के और चोरी के धमाके ने चला रहे हो। उरे गदड़िया जी तो ज्यादा हल्के में ले रहे हो यार हमें, बेटा तेरे पूरे मोहल्ला पे ना होंगे ते धमाके तो मुँह पे अकेले पेंगे। देखियो मेरे माथे पे चूतिया लिख रही है, बहने के भैया 5000 के धमाके और सर्रा कमान भरे के लाए हूँ। अरे मैयारी बेटा 5000 के धमाके और सर्रा कमान छोड़ दे ना तो पूरा पाकिस्तान लिपट जाएगा नेका तेरा में, इतने धमाके और सुर रही है मुँह पे। और गांठ जानतो है, ऊनी बम जानतो है, प्याज जानतो है, लहसुन जानतो है, सबन लेके आऊँ 20 का तू कौआ की बराबरी कर लेगो बेटा, कौआ नाम है कौआ। यार गदड़िया हम तो न्यू सोच रहे जहाँ पे 10-5 रुपए के धमाके पटाके होंगे, जी तो मेरी सास को पूरी दुकान से खरीद लाए हुए। का करो जाए फिरे करो का जाए पे मोहल्ला में लौट ले लाला। चल तो हम शाम को बता देंगे कौन पे ज्यादा धमाके और पटाके। अरे कब आ जाइयो, कब चुपचाप निकल नहीं तो थप्पड़ के मार खून तो फेंकेगो। ऐसो फालतू मत बोले, सारे धत्ती मिला दूंगो। पूरा खजेला जो तो ज्यादा ही बोल लो, भाई मोहल्ला में आके पकड़ियो जाए। अरे रिंदे मेरा कुत्ता ही काफी है जना तो छू डैनी छू कुत्ता पीछे पड़ो नहीं साथ के भागो। अरे मैयारी में तो भी मम्मी का अकेला मुंह खा जाएगा बच्चा। डैनी छू पकड़ लगा। पूरा गधड़िया जेगोरे आजा जल्दी आजा, ऐसो कर गाते पुछ गाते जाके जल्दी जा जल्दी। अम्मे बहनी के भैया मुँह खाएगो तो तू ना जा बे। ए ना खैर मेरी सास की सीटी बजेगी, सीटी बज से चल जल्दी से चल, मैं बांध दूंगा पटाके। मेरी सास की मुँह खब्बैयों ले जा रहा हूँ। ले कुकुर ले आजा रे गधड़िया चुपचाप आजा। ए देख क्या रहे तोता बांध के नावे मेरी सास के पीरिया पल्लंगई ध्यान रखिए जागो पल्लंगई ने का जोते बचकार रे पीरिया ने का जोते ले कुर ले ऐसी बस ने कर कोई ना आ रे जल्दी बांध, कोई ना आ ए बस एगो काम एगो बंद गए क्या नारे तोता जल्दी बता मेरी सास के मरगो का। ए बांध रहा हूँ यार सूतरी ते बंद ना रहे हो जाई पूछे में, और ने का जोते गांठ बांधियो खुल ना जावे। ए मरे मत नहीं खुले देखिए ऐसी बांधूंगो। ए बस ले कुर। और भैया जब तक तुम वीडियो लाइक कर दो और एक कमेंट कर दियो, एक लाइक और कमेंट तो कर ही दो जल्दी। बस बंद करे गदड़िया आँच और लगा दे जल्दी सी ना भागो यहाँ पे। ये लग गई बेटा, भागो रे गदड़िया भागो, देख कर रहे पीछे करो सारे को। ये बेटा लगा ये दुगुड़ लगा पकड़ सारे छोड़ियो मत पकड़ सारे जोते। ए बेटा मजा आ रहा, धाई रही है, जल्दी आ हट जा, मैं देखूं हटो जल्दी हटो। ए लगा दुगुड़ बताओ जाके पाँव पे लटक जाऊं जल्दी बताओ। सारे खींच ले जावे को पीछे पकड़ दुगुड़ लगा। अरे कुकु गिलगिल काटी पकड़ छोड़ियो मत धाई उंदे ओ एक और पैकेट दे दो सारे के ऊपर बांध दूंगा एक। अरे ना जइए खत्म उंदे पहले जइए खत्म उंदे जानी साथ के बड़ो जीनो आराम कर दे पड़ो सारे दुगुड़ ए लगा दुगुड़ पकड़ो। चल बेटा कहां तक भागेगो, भाग बेटा हम तेरा पीछे नहीं छोड़ने, पकड़ो सारे पकड़ दुगुड़। और भैया वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दियो, प्यारी सी कमेंट कर दियो, और चैनल पे नए आए हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लियो। और भैया आप सभी को हैप्पी दीपावली। अगर वीडियो ज्यादा अच्छी लगी हो तो मारी अंदा धुंधु से यार। चलो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय जय।